और जो लोग कहते हैं कि मजहब इस्लाम कट्टरता और दहशत फैलाता है, तो वो उन लोगों के लिए ये वीडियो है कि देखिए, साल में एक दफा नमाज ईद पढ़ी जाती है। माशाल्लाह, देखिए कि जब चिड़िया ने अपना घोंसला बना लिया तो मुसलमानों ने उसको हटाया नहीं और उनको वैसे ही रहने दिया और उस जगह से हट करके अपने सब किया और नमाज ईद अदा कर रहे हैं। माशाल्लाह, कितना बेहतरीन नज़ारा है। वीडियो को देखकर आप क्या कहेंगे, कमेंट सेक्शन में बताइए।